अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुनीर मून। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मून डैश इन्फो। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जैसे कि सर्दियां आ रही हैं और सर्दियों में जो है ना अक्सर LNB जो है ना सिग्नल ड्रॉप कर जाती है और इसमें जो है ना अक्सर सेटेलाइट के सिग्नल चले जाते हैं, जिसकी वजह से आप जो है ना परेशान होते हैं और डिश ऑपरेटर के पास चले जाते हैं और इस तरीके से आप डिश को मूव करके हरकत देते हैं और ख़राब भी कर देते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बिल्कुल इसके लिए एक आसान सा हल और सलूशन बताऊंगा, जिससे आप इस परेशानी से छुटकारा हासिल कर लोगे। दोस्तों बिना वक्त ज़ाया किए हुए चलते हैं वीडियो की जानिब। जी तो दोस्तों ये है एक बोतल कोल्ड ड्रिंक की, और इसके साथ साथ दोस्तों ये आपको पतरी लेनी पड़ेगी इसको काटने के लिए। मैं आपको आगे बताता हूँ कि इसके काटने से सिग्नल का क्या ताल्लुक है और इसके काटने से किस चीज़ का फ़ायदा होगा। इसको हम बीच में से काटेंगे दोस्तों। चलो मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से इसको काटना है। जी फ्रेंड्स, ये है बोतल और मैं इसको बीच में काट रहा हूँ और आपको काट के बताता हूँ। और ये बल्कि ऑलरेडी मैंने पीस काटे हुए भी हैं, आपको दिखाता हूँ कि क्या इसका मकसद है। जी फ्रेंड्स, हम पहुंच गए अपने डिश पे और मैं आपको दिखाता हूं किस तरीके से इसको लगाएंगे। तो ये देखें पीस हम लगा रहे हैं इस पर। ये देखें दोस्तों, ये बिल्कुल फिट आ गया। इसका फ़ायदा ये है दोस्तों कि अगर ओस सर्दी की वजह से ओस या नमी आ जाए और जिसकी वजह से ये इसके एफ कनेक्टर जो है इसमें इसके एफ कनेक्टर में पानी चला जाता है और जिसकी वजह से सिग्नल ड्रॉप हो जाते हैं और जंग भी लग जाती है और LNB के टर्मिनल को एफ कनेक्टर के ख़राब होने का चांस होता है और जंग लगने से इसके सिग्नल जो है ना लूज़ होना शुरू हो जाते हैं। तो ये वाली है, इसके लिए हम छोटी बोतल भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा मैं इधर तो नहीं लगाऊंगा क्योंकि इसके लिए मैं दूसरी जो है ना छोटी बोतल काटता हूँ। और ये मेरी दूसरी डिश है दोस्तों, इसमें मैं ये वाली लगा रहा हूँ। ये जी तो आप जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है बिल्कुल ये फिट हो गया, बिल्कुल एडजस्ट हो गया और साफ़ सुथरी हो गया है और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इससे जो है ना हमारे सिग्नल जो है ना ड्रॉप भी नहीं होंगे और इधर जंग भी नहीं लगेगी आप कनेक्टर पर। बिल्कुल कोई टेंशन नहीं होगी दोस्तों। जी तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो ज़रूर लाइक और शेयर कर दें। तो दोस्तों इसके साथ मैं चाहता हूँ इजाज़त, फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।